और अफसोस कि कांग्रेस हाईकमांड इस काला कानून करार दे रही है। कपिल सिब्बल, पी चिदम्बरम, वे वे वकील लीडर राज्यसभा बोलते हैं, लिखते हैं आर्टिकल के काला कानून है, ओपरेसिव लॉ वा। सारे देश में कांग्रेस को काला कानून लग रहा, पंजाब चिट्टा लगन लग गया कि युवापा इसलिए बनाई सी कि आप बेगुनाह गरीबों के उत्ते ला के ते अपने मनसूबे पूरे करो। 28 तरीक को अखबार खोलते हैं तो पता लग गया कि गाजेवास पिंड में समाणा सदर के नाके से फड़े गए हैं एक पिस्तौल सदका। एक मेरे हल्के का जोगिंदर सिंह गुजर का केस है, उसने इल्जाम लाया कि तू 200 यूरो ट्रांसफर किया एंटी तो जलंधर 15,000 रुपये कि साडे देश की एकता ते अखंडता एड्डी कमजोर आ 15,000 में कुछ। एन आई ए ने सद लिया 13 जुलाई को अपने दफ्तर 51 सेक्टर चंडीगढ़, यह आप ही बस चढ़ के एन आई ए के दफ्तर चले गया। दफ्तर में जाके पता नहीं की इंटेरोगेशन की पूछगिछ की टॉर्चर किया गुरुद्वारा अंब साहब के गुरुद्वारे जाके 13-14 रात 2 जुलाई फाहा लेके अपनी जान। ਦੇ ਦੁਰਪਯੋਗ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪੀੜਤ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਐਸ ਸੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਫਿਸ ਦੇ ਬਾਹਰ ਅੱਜ ਖੜੇ ਸੀ ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਇੱਕ ਬਕਾਇਦਾ ਕੇਸ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਲੋਕ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਹੋਲਡ ਕਰਕੇ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਡਾਕਟਰ ਧਰਮਵੀਰ ਗਾਂਧੀ ਐਕਸ ਐਮ ਪੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਐਮ ਐਲ ਏ ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕਮਾਲੂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਮ ਐਲ ਏ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਐਮ ਐਲ ਏ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੱਗਾ ਹਿੱਸੋਵਾਲ ਰਾਏਕੋਟ ਅਤੇ ਪਤਵੰਤੇ ਸੱਜਣਾ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ 'ਚ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਅਕਾਲੀ ਕਾਂਗਰਸੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ, ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਤੁਸੀਂ ਫਰੇਮ ਕੀਤੇ ਆ ਕਿ ਆ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਫਰੇਮ ਕੀਤੇ ਆ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚਾਈ ਹੈ। ਯਕੀਨ ਰੱਖਣਾ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ। ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਦੇ ਆਏ ਹਾਂ ਔਰ ਅੰਦਰ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਪੀੜਾ ਚੱਕਿਆ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਨਸਾਫ ਦਵਾਓ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਕੇਸ ਸਟੱਡੀ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਕੇਸ। ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਕੁਦਰਤੀ ਫੋਟੋ ਆ, ਇਹ ਬੱਚਾ ਕੈਥਲ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ, ਇਹ ਬੱਚਾ ਕੈਥਲ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਵਾ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਨ ਬਾਗ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਗਰ ਵਰਤਾਉਂਦਾ ਸੀ ਔਰ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਮਾਣੇ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਦਲਿਤ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਆ। ਇਹਦੇ ਤੇ ਯੁਵਾਪਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿੱਲੀ ਲਾਈ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਆ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ, ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਭਰਾ ਵੀ ਆ ਦੇਖੋਗੇ ਤੁਸੀਂ, ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਮੋਹਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਤੇ ਤੀਜੀ ਫੋਟੋ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਜ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕੇ, ਇਹ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਨੇ, ਆ ਤਿੰਨੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਨੇ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚਲਾ ਇਹ ਪਲੰਬਰ ਆ, ਇਸ ਪਲੰਬਰ ਨੂੰ ਤੇ ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਰਹਿੰਦੇ 10 ਸਾਲ ਦੇ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਤਬਲਾ ਵਜਾਉਂਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਕਾਸ ਕੋਲੇ 'ਚ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੌਖਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੁੜੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਸ਼ਮੀਰ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਜੋੜ ਦਿਓ ਅੱਤਵਾਦੀ ਬਣਾ ਦਿਓ। ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਕੀਤਾ, ਇਸ ਨੂੰ ਪਟਿਆਲਾ ਸਦਰ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਨੰਬਰ 144 'ਚ ਵੀ ਇੰਪਲੀਕੇਟ ਕਰ, ਦੋ ਮਲਟੀਪਲ ਐਫ ਆਈ ਆਰਸ ਕਿ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਮੁੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਔਰ ਇੱਦਾਂ ਸਾਰੇ ਗਰੀਬ ਚੱਕੇ ਨੇ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਅਚਾਨਕ ਪਿੰਡ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ 45-50 ਕਿਲੋ ਭਾਰ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਬੋੜੇਵਾਲ ਅਫਗਾਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੱਚਾ 18-19 ਸਾਲ ਦਾ, ਆਹ ਸੁਖਚੈਨ ਸਿੰਘ ਸੇਰਾ ਪਿੰਡ ਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਚੱਕਿਆ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚ ਗਏ ਹਾਕਮ ਸਿੰਘ ਸਰਪੰਚ, ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪੰਚ, 4-5-7-5 ਸਾਰੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਪਿੰਡ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਇਹ ਤਾਂ 26 ਜੂਨ ਨੂੰ ਇਸ ਸੁਖਚੈਨ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁਲਿਸ ਲੈ ਕੇ ਗਈ ਆ ਪਲੇਨ ਕੱਪੜਿਆਂ 'ਚ, 3 ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਸੀ ਏ ਸਟਾਫ ਪਟਿਆਲਾ, 28 ਜੂਨ ਨੂੰ ਅਖਬਾਰ ਖੋਲ੍ਹੀ, ਕਹਿ ਕੇ ਗਏ ਕਿ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਿਆਂਗੇ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕਰ। 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਖਬਾਰ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਆ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਗਾਜੇਵਾਸ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਸਮਾਣਾ ਸਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਕੇ 'ਤੇ ਫੜੇ ਗਏ ਨੇ ਇੱਕ ਪਿਸਤੌਲ 7 ਕਾਰਤੂਸ ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀ ਐਫ ਆਈ ਆਰ 'ਚ। ਬਿਲਕੁਲ ਭਰੋਸਾ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਆਫਟਰ ਡਿਊ ਡਿਲੀਜੈਂਸ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ 57 ਦਾ ਵੀ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਡਨਲੀ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਨੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਬਣ ਗਏ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਵਾਲੇ। ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਹਲਕੇ ਦਾ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗੁੱਜਰ ਦਾ ਕੇਸ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਕਿ ਤੂੰ 200 ਯੂਰੋ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕੀਤਾ ਇਟਲੀ ਤੋਂ ਜਲੰਧਰ 15,000 ਰੁਪਇਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਏਕਤਾ ਅਤੇ ਅਖੰਡਤਾ ਇੱਡੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਆ, 15,000 ਨਾਲ ਟੁੱਟ ਜੂਗੀ। ਦੇਅਰਫੋਰ ਐਵਰੀ ਵਿਲੇਜ ਆਈ ਵੈਂਟ, ਬਕਾਇਦਾ ਕੇਸ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ, ਆਹ ਇੱਕ ਕੇਸ ਸਮਝਣਾ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੱਤਾ ਖੇੜਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਗਿੜਵਾ ਹਲਕਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਐਮ ਐਲ ਏ ਲੀਡਰ ਆਫ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦਲਿਤਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨਗੇ, ਦਲਿਤ ਮੁੰਡਾ ਵਾ, ਚੂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਕਸੂਰ ਕੀ ਸੀਗਾ
2018 की कोई सुल्तानवेंड अमृतसर में एफ आई आर के खालिस्तान के पोस्टर दीवारों पर लिखते सी पोस्टर लाते एन आई ए ने सद लिया 13 जुलाई में अपने दफ्तर 51 सैक्टर सैक्टर चंडीगढ़ उत्थे पता नहीं किन्नी पूछताछ आप ही गया चल के अत्तवादी जाते होंगे पूछताछ जाते हैं उन्हों को तो हथियार होने चाहिए आ बगावत करे गोलियां चलाएंगे ये आप ही बस चढ़ के एन आई ए के दफ्तर चले गया तो दफ्तर में जाके पता नहीं की इंटेरोगेशन की है की पूछगिछ की है की टॉर्चर किया गुरुद्वारा अंब साहब के गुरुद्वारे जा के 13-14 रात को जुलाई में फाहा लेके अपनी जान बचाई। दोस्तों ये सन सुखपाल सिंह खहरा जो अजकल पंजाब के काफ़ी वक् वक् इलाकों के जाके पंजाब का दौरा कर रहे हैं जो युवापा का मामला सामने आ रहा जिस के तहत कई नौजवानों चक्या जा रहा पुलिस वालों उसके अगेंस्ट ये आवाज़ खड़ी कर रहे हैं तो अजे दरबार साहब पहुँचे ने ताकि जथेदार हरप्रीत सिंह उन्होंने मिलन तो उन्होंने एक नोटिस जारी कर नोटिस देन ताकि वो भी इन्हां दी कुछ मदद कर सकन ते होर की कुछ कहिंदे ने आओ वेखदे आ। नोट लिख के गया कि कृपा करके मेरे तो बाद मेरे परिवार दोस्तों नूं तंग ना कीता जावे दैट मीनस उन्हूं पता सीगा कि मेरे ते भी जो आपां ठोकणगे ते मेरे तो बाद मेरे परिवार नूं भी हरास कर उनके जान गवा लई हालांकि परिवार इसनूं मर्डर करार दिंदा क्योंकि इहदे चाचा जी ने पिंड सिव्या विच खड़ के जो उन्होंने अंतिम संस्कार किया भोले लोग सिगे प्राइवेट पार्ट्स के नलों से टॉर्चर के निशान से इस तरह ना सारी केस स्टडी करके अज असी अकाल तख्त साहब के जथेदार एक प्रोपर खुलंदे की शक्ल च मेमोरेंडम मैनशनिंग एवरी पार्ट ऑफ द वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स इन पंजाब एंड यू नो कंप्लीट थ्रोइंग टू विन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड एवरीथिंग एल्स फंडामेंटल हकूकों के छिके से टंग के चलो मान लिया जी कि आह लाता से पोस्टर खालिस्तान मान लिया एक मिनट तो युवापा लानी सिर पर कुछ छोटा मोटा चलान कर दो महीने जमानत हो जाए कि युवापा इसलिए बनाई सी कि आ बेगुनाह गरीबों के उत्ते ला के अपने मनसूबे पूरे करो और अफसोस कि कांग्रेस हाईकमांड इस काला करोर करार दे रही है कैप्टन सिब्बल पी चिदम्बरम वे वे वकील लीडर राज्यसभा बोलते हैं लिखते हैं आर्टिकल कि काला कानून है ओपरेसिव लॉ वा सारे देश में कांग्रेस को काला कानून लग रहा तो पंजाब चिट्टा लगन लग गया कैप्टन साहब ने 16 मुकदमे दर्ज किए जी केस स्टडी असी की है ये सरासर अन्याय ये सरासर बेजुबानियां नाल जिदा आप किसी बेजुबाने ते जुलम करिए वो अपनी आवाज़ भी ना कढ सके ये वो कहानी कथा पंजाब की असी पेश की जथेदार की कचहरी के और नाल मैं कहना चाहना पंजाब पुलिस ये एक डिजाइन के तहत उन्होंने तो सारी कौम में बदनाम करी जाती सारे वक्खवादी ने सारे अतवादी ने परचे दर्ज करी जाते और एक डिजाइन है इन्हों एक स्टैंडर्डाइज एफ आई आर 16 दियाँ 16 कड लवे पुलिस डी एस पी अज रात सुपना आया कि खुफिया सोर्सिज ने मैंने कहा कि लवप्रीत सिंह देश की एकता के खंडता तोड़ लगा इस करके असं गिरफ्तार करके युवापा ला रहे स्टैंडर्डाइज प्रोसीजर और यदा मनसूबा पुलिस का अपने फेलियर न छुपा अपन नाकामिया जो रोज़ पंजाब बलात्कार लुट कसुट करप्शन दिन दहाड़े चोरिया डाके पुलिस का तशद्दुद लोगों के थाणियों के कपड़े ला के वीडियो बनाते किसानों कुटते हैं नंगे करके उन्होंने कहा एक चंगा काम बना लो इन्हें कह दो देश की लड़ाई लड़ रही नाले तो फीतियां लगन गए स्टार लगन गए खालिस्तान इतने बस्ट करता खालिस्तान मॉड्यूल इतने बस्ट करता अच्छ दसेरा पिंड का नौजवान चक के पिस्तौल पाता ये आ सुखचैन से इदा खालिस्तानी बना बना के इन्हों जेल चक्की आते हैं लोगों हवा पैदा करी जाते हैं शहरी वोटर डराई तुरे जाते हैं कि बच जो खालिस्तान आ गया बच जो 2020 आ गया जबकि पंजाब इदा का वाता हाँ पुलिस अपने जबर जुलम ते तशद्दुद राही 100-150 नौजवान की लिस्टा बनाइया थाने 18-18-20 साल के बच्चे किसी ने माड़ी जी कोई पोस्ट लाइक करती एस एफ जे की कोई कमेंट करता फिंगरप्रिंट्स आधार कार्ड तुम तो आप पैदा कर रहे हो नौजवानों तक धकेल रहे हो कि जाओ इस देश के कानून तोड़ो ना करो इदा कैप्टन साहब तुम मेमोरेंडम असं भेजता तो ऑफिस में पहुँच चुके वा बकायदा आ सारा जो दस्तावेज अकाल तख्त साहब के जथेदार दिता बिकॉज गवर्नर नहीं मिलता लुक गए ने तुम फार्म हाउस से बैठे हो असं सोचा जथेदार को चलते हैं एस यू पी सी एड्डी वड्डी संस्था इन्हों गरीबों के केस भी लड़न इन्हों की सहायता भी करे और साड़ी मंग है कि न्यायिक जांच करवा दो दुध का दुध तो पानी का पानी असूलन तो जांच चाहिए आ फॉर्म ए सिटिंग जज ऑफ द हाई कोर्ट ताकि वह निरपक्षता ना जांच करे किसी पोलीटल प्रेसर च ना आए चलो कैप्टन साहब जस्टिस मेहताब सिंह गिल को करा दो फॉर्मर एक्टिंग चीफ जस्टिस ऑफ पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट जिन्होंने कैप्टन साहब ने आप बदलाखोरी कमिश्न का आप चेयरमैन नियुक्त किया कैप्टन साहब को अज तो 4 साल पहले पंजाब पुलिस बहुत माड़ी लगती थी इल्जाम लाने होंगे कि साढ़े
कांग्रेस के 20,000 मुकदमा वर्करा के उत्ते दर्ज करके झूठे परचे दर्ज किए ने, ताइयों कमीशन बनाया ना। तो वो भी पुलिस बहुत अच्छी लग रही है उन्होंने, दिनकर गुप्ता साहब डी जी पी, उन्होंने घरवाली चीफ सैकटरी, जो कहानी दसी जाते दिनकर गुप्ता साहब, ये सारे ही अतवादी ने। उदा आप बयान सुन लिया ना कि जेडे पाकिस्तान करतारपुर साहब गुरद्वारा करतारपुर साहब मत्था टेकन जाते, उन्होंने पाकिस्तान 6 घंटे ट्रेनिंग देकर अतवादी बना के भेज देते, उन्होंने सज़ा तो की देनी सी घरवाली चीफ सैकटरी बनाता, सानू चलो इस गल का कोई लेना देना नहीं गा। बट युवापा कैन नॉट बी एंड शुड नॉट बी अलाउड टू बी मिसयूज इन बाय पंजाब पुलिस, बाय पंजाब गवर्नमेंट, बाय द मोदी गवर्नमेंट और NIA एज सच एन RTA एक्टिविस्ट। चंगे चंगे बंदे वरवरा राव वर्गे इंटलैक्चुअल्स, अखिल गगोई, नवलखा, सफूरा जरकर, अंबेडकर साहब का पुता भी बख्शे, और मैं पंजाब के पोलीटल पार्टियां कहना चाहता तुहानू ही नहीं बख्शेंगे, तुसीं चुप करके बैठे हो ना, अकाली दल के लीडरो, ये लड़ाई तो तुहाड़ी सी, मेरी नहीं सी, इन्हों की लड़ाई नहीं गी। तुसीं कहने असीं सिखां दी नुमाइंदा जमात आ, असीं पंथक जथेबंदियां, बोलते क्यों नहीं गए तुसीं? आम आदमी पार्टी नित दिन मान साहब तुसीं वीडियो बनाउंदे हो, ये तुहानू दिस नहीं रहे, सारे संगरूर दे ना, रत्ता खेड़ा का मुंडा वा संगरूर का, तुहाडे LOP दे लीडर ऑफ ओपोजिशन दे असैंबली हल्के का मुंडा है, बट नो वीडियो एट ऑल, नो वॉइस, डरदे आ। ये हले आपां देश भगती का सबूत देने जुटे हुए हैं, 72 साल की आजादी तो बाद फांसियां दे रस्से, पाकिस्तान चो झाड़ा, फौज की लड़ाई में साढ़े नौजवान शहीद हो जाए, 4 मरे ने वीआं चो, पंजाब के नौजवान चीन की लड़ाई झगड़े नाल, अनाज देश का स्पोर्ट्स में अगे, फिर भी असं देश भगती का सबूत देते रहो, तो हिंदू राष्ट्र को मंग लवे वो तो कोई वापा नहीं, आ गरीब बेचारे रोटी कमाते माड़ा जहा कुछ कर लैन, ये चक ठक युवापा, ये नहीं होना चाहिए, दोहरे मापदंड नहीं चाहिए, ये देश सब का वा, इतने सब नू अपने हकूक के, अपने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रैशन, फ्रीडम टू राइट ऑफ स्पीच, जोड़ा सा फंडामेंटल राइट है, उन्होंने इस्तेमाल करने का अधिकार होना चाहिए। मैं ऋणी हाँ ज्ञानी सिंह साहब हरप्रीत सिंह जी का, जथेदार अकाल तख्त साहब का, जिन्होंने साढ़े इन्ह सारे पीड़ित परिवारों की कल्ले कल्ले बुला के अपने सैक्रटेरीएट में गल सुनी है जी, और सानू भरोसा दिता SCPC लड़ाई लड़ेगी लीगल। मैं उन्होंने बेनती करी कि तुम आप पर्सनली मंगो इंटरवेंशन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर एंड द चीफ मिनिस्टर पंजाब, उन्होंने कोर्ट में दाखिल कर, न्यायिक जांच लाउण, तो निर्दोष के बेगुनाह लोगों को जेलों चो रिहा, ये नहीं बोल सकते, इन्हों को वकील जो कि पैसे नहीं गए मेरे वीरो, आ देख लो इन्हों के चेहरे देख लो, तुम आ सारिया वो ने जहाँ के बच्चे निके निके सारे चक के युवापा के बंद कर दिए, बस यही साडा अज का मकसद से। इस पवित्र धरती पर असी अज अपने अकीदा पेश किया और सिर झुकाया, अरदास की, अकाल तख्त साहब पर अरदास की, यह वाहगुरु इस लड़ाई में एक जित की शक्ल में बदल, इन्हों बेगुनाह लोगों को इंसाफ मिल, यही अरदास करके सारिया का साढ़े जुड़न की बहुत बहुत शुक्रिया। साडा अमृतसर मीडिया ने बहुत साथ दिता, बहुत सारे वक्रे वक्रे मीडिया चैनल्स इसको लेके गए, पता नहीं हम कितना दिखाते हैं, बिकॉज कुछ अखबार जड़िया ने चंगी चंगी व्डिया व्डिया अखबार अपने आप को कहनिया वो छापदिया ही नहीं कुछ भी, और एक स्कूटर से डिग के किसी बंद झरीट लग गई तो खबर छाप सकते हैं, पर युवापा में बेगुनाह लोगों को जेलों में छाड़न वास्ते धक् दिता वो इन्हों खबर नहीं दिसती। मेरी उन्होंने भी एडिटर्स को बेनती है, तुम भी इंसान हो, इन्हों की इंसानियत हालात देख लो, इन लोगों के काइंडली डू गिव ड्यू कवरेज टू ट्रिकोनियन युवापा लॉ विक्टिम्स, ताकि लोगों को बाहर दूर तक गल पता चल सके। थोड़ा सारे का मैं भी धन्यवाद करता, तुम अमृतसर आए हो जी, सारे साढ़े MLA साहब, साड़ी पार्टी के सरकार योग सारे कलीग्स, मैं एक बार नाम भी लै रहा जी जो मैंने दस रहे हैं, पंकज सिंह जी गुराव खड़े ने साढ़े नाल, चिका जी रायकोट के MLA साहब भरपूर सिंह जी, ये देखो साधारण जे बंदे ने मानसा तो इस पीड़ित परिवार को अपने नाल लैके आए हैं, और जसविंदर सिंह जी जहांगीर साढ़े अमृतसर के यूनिट के प्रधान साहब, शर्मा जी कितने चले गए, खड़े शर्मा जी, सुरेश शर्मा जी दलेर आदमी, और खड़े तरसेम सैनी जी जलंधर के प्रधान साहब, करणदीप खक साढ़े छोटे वीर, मेरा भुला थलके का खासो खास बंदा, बाकी होर साढ़े आ देखो जी हुंडन साहब, इन्हों का रत्तर दत्ता खेड़ा पिंड, मेरे ना कोई कनैक्शन नहीं, इन्होंने मैंने दसिया कि आह बीजना नाल जाती हुई है, ये रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर ने, इन्हों का भी शुक्र, संदीप कौर दिल्ली तो चल के आई ऑल द वे दिल्लियों, तो आह सरपंच साहब ने रत्ता खेड़ा के, इन्हों की धर्मपत्नी सरपंच आप नंबरदार है बलिहार है ना, ना बलिहार सिंह नाम है, सो इन्हों सारे का आह देख लो जी कि कट्टवादी होगा बेटे, वो ना कि तेरे भरा आ दे, आ देख लो जी,
लवप्रीत का भरा है सतनाम लगता है शक्ल मेरा ख्याल 45-50 किलो भार बनाया गया ठीक है सारा फ्रॉड है तुम पूछ लो भैन जी अपनी एक एक मिनट इन्हों को भी पूछ लो नो फोन उठ जाना ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਵਾਲੀ ਫੋਨ ਕਰਨੇ ਗਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇੰਟਰਨੈਟ ਵੀ ਜਾਊਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾ ਦਿਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ दोस्तों सुखपाल सिंह खैरा उन्हां ने अपनी इस वीडियो दे राही पंजाब दे सारे ही सियासी पार्टियां नूं चाहे वह BJP होवे आम आदमी पार्टी होवे कैप्टन सरकार होवे चाहे कोई भी सियासी पार्टी होवे सारयां नूं एकजुट होण लई कहा ते कहा कि इस मसले नूं लैके कोई सख्त तो सख्त कदम चक्या जावे ते न्याय दिता जावे जिहड़े भी परिवार इस मसले दे नाल पीड़ित ने हुण देखणा यह होवेगा कि इस मसले नूं लैके पंजाब दे विच अगे की कुछ हुंदा है।